राधे दोस्तों, हेमंत ऋतु में खांसी के लिए इलाज बताया जा रहा है। अब कफजन्य खांसी का मौसम आ गया है। ये खांसी बच्चों को और अधिक आयु वाले व्यक्तियों को बहुत अधिक परेशान करती है। इसका रामबाण इलाज आपको बताया जा रहा है। कृपया हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। कफजन्य खांसी तथा श्वास के दर्द में गुनगुने पानी के साथ अजवाइन खाने व उसकी बीड़ी या चिलम बनाकर धूम्रपान तंबाकू के बगैर करने से लाभ होता है। कफोत्पत्ति, कफ का बनना बंद हो जाता है। पीपरामूल, सौंठ और बहेड़ा दाल का चूर्ण बनाकर शहद में मिलाकर प्रतिदिन खाने से सर्दी, कफ की खांसी अवश्य ही मिटती है। कृपया हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। राधे राधे।